मित्रों, मैंने आपको 2 दिन पहले एसिडिटी और एलर्जी बारे में बताया था। आज मैं बता रहा हूँ, ये वर्तमान जो मौसम चल रहा है खांसी सर्दी जुकाम का, खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, सूखी खांसी होती है, खू खू करते रहते हैं। मैं उसका अचूक इलाज बता रहा हूँ आपको, बहुत सिंपल सा सीधा इलाज है। लेकिन उससे पहले आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, तुरंत करें। आप इसका इलाज देखिए। क्या करना है, 1 कप कॉफ़ी बनानी है। उस कॉफ़ी के अंदर दूध नहीं डालना, शक्कर नहीं डालनी, 1 चुटकी दालचीनी पाउडर डाल दीजिए। उसको अच्छा बॉईल कर लें। बॉईल करने के बाद में जब थोड़ा सा नीचे उतार लो, थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए, थोड़ा सा गर्म गुनगुना रहे, उसके अंदर 1 चम्मच शहद डाल दो, हिला लो अच्छी तरह से और उसको दिन में 2 बार पिला दो। आपके 2-3 दिन में ही कैसी खांसी हो इसको मंत्र हो जाएगी। है ना, कितना सरल सीधा इलाज। लेकिन इसको कर नहीं पाते। आप इसको करिए, प्रैक्टिकल करिए, आप देखिए 2-3 दिन में आपकी खांसी छू मंत्र हो जाएगी। ये आपके कैसी भयंकर खांसी हो उसका इलाज हो जाएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।